दोस्तों, मेरा काफी समय से मन था कि ये कविता मैं आपके लिए प्रोफेशनली एक्सक्लूसिवली स्टूडियो में भी रिकॉर्ड करूं। कई सेमिनार्स में, कई जगह पर मैंने ये कविता, इसके कुछ चुनिंदा पैराग्राफ्स या कई बार पूरी कंप्लीट भी ये शेयर की है। तो आइए आज मैथिली शरण गुप्त जी की ये कविता, जिनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया, जिनका जन्म स्थान चरगांव झांसी उत्तर प्रदेश में है, उनकी ये सबसे पावरफुल क्रिएशन नर हो ना निराश करो मन को। ये कविता, मैं थोड़ी बैकग्राउंड आपको दे देता हूँ कविता सुनाने से पहले। ये एक ऐसी वेकअप कॉल रही है मेरे लिए, एक ऐसा रिमाइंडर रहा है मेरे लिए। जब भी मैंने अपने आप को जीवन में थोड़ा निराश, थोड़ा कमजोर पाया है, तो इस कविता ने, मैथिली शरण गुप्त जी के इन शब्दों ने मुझे फिर से यकीन दिलाया है कि हम नर हैं, परमेश्वर की सबसे उत्तम रचना है, द बिगेस्ट क्रिएशन ऑफ द ऑलमाइटी। वी आर ह्यूमन बीइंग्स। नर हो ना निराश करो मन को, कि हमें अपने मन को निराश नहीं करना चाहिए। हमें अपनी सोच को सही डायरेक्शन में लगाकर खुद को फिर से, कितनी भी चोटें क्यों ना खाई हो, फिर से उठाकर अपने लक्ष्य की तरफ फिर से चलना चाहिए। तो आइए ये कविता आपके सामने में अब मैं शेयर करने जा रहा हूं। नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। ये जन्म हुआ किस अर्थ कहो, ये जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो समझो जिसमें ये व्यर्थ ना हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। संभलो कि सुयोग न जाए चला, संभलो कि सुयोग न जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला। समझो कि सुयोग न जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला। समझो जग को ना निरा सपना, समझो जग को ना निरा सपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना। अखिलेश्वर है अविलंबन को, अखिलेश्वर है अविलंबन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहां, जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहां, फिर जा सकता वह सत्व कहां। जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहां, फिर जा सकता वह सत्व कहां। तुम सब तत्व सुधा रसपान करो, तुम सब तत्व सुधा रसपान करो, उठके अमृत्व विधान करो, देव रूप हो भव कानन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। निज गौरव का नित ज्ञान रहे, निज गौरव का नित ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं ये ध्यान रहे। निज गौरव का नित ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं ये ध्यान रहे, मरणोंतर गुंजत गान रहे, मरणोंतर गुंजत गान रहे, सब जाए अभी पर मान रहे। कुछ हो ना तजो निज साधन को, कुछ हो ना तजो निज साधन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। प्रभु ने तुमको कर दान किए, प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्त्र विधान किए। तुम प्राप्त करो उनको न अहो, तुम प्राप्त करो उनको न अहो, फिर है ये किसका दोष कहो। समझो ना अलभ्य किसी धन को, समझो ना अलभ्य किसी धन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। किस गौरव के तुम योग्य नहीं, किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं। जन हो तुम भी जगदीश्वर के, जन हो तुम भी जगदीश्वर के, सब हैं जिसके अपने घर के, फिर दुर्लभ क्या उसके जन को, फिर दुर्लभ क्या उसके जन को। नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। करके विधिवाद न खेद करो, करके विधिवाद न खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो। बनता बस उद्यम ही विधि है, बनता बस उद्यम ही विधि है, मिलती जिससे सुख की निधि है। समझो धिक निष्क्रिय जीवन को, समझो धिक निष्क्रिय जीवन को, नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। तो दोस्तों, ये था पहला भाग इस कविता का, जिसमें मैंने वर्ड टू वर्ड
मैथिली शरण गुप्त जी द्वारा लिखी गई इस कविता जो आपसे शेयर की, इसके दूसरे भाग में ये कविता के जो शब्द हैं, इसकी जो पंक्तियां हैं, वो मेरे लिए क्या मायने रखती हैं, वो डिटेल में आपके साथ दूसरे भाग में शेयर करूंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।